आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर सामना को आसी सूचना अनुजाई आसूची एक बड़ लघुचापर वर्षा आज 5टी जिला को येलो वार्निंग सहित 6टी जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी कर आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र एथि आपण मैंने अलर्ट रुहतु एने क्यों जिला केते प्रतिशत वर्षा हेब आगु क्यों जिलार यार प्रतिशत अधिक रही ताने संपूर्ण अपडेट जानिबा ता पूर्व वीडियोटी को लाइक करंतु जदि आपण मैंने हम चैनल पे नुआ प्रथम थर पे देखुथिबे तेबे एबे ही सब्सक्राइब करी ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर रख जहाँफल पाणीपाग सठिक सूचना आपण मैंने आम चैनल माध्यम पाइपर लेट नक खबर पर नजर पकाइबा वर्तमान जहाँ सूचना मिलूँ 18 तारिख बेलू बंगोपसागर एक लघुचाप सृष्टि होबार संभावना रही प्रभाव गतकाली राति उपकूलवर्ती जिलागुड़िकार आरंभ होती प्रबल अति प्रबल वर्षा आज पुणी वर्षार परिमाण नहीं सूचना देती भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पाणीपाग विज्ञान केन्द्र सूचना अनुଯାयୀ उत्तर पूर्व तत्सलग्न पूर्व केन्द्रीय बंगोपसागर में घूर्णिबलय सक्रिय रही यह घूर्णिबलय समुद्र वायुमंडल 4.5 रु 7.6 किलोमीटर उच्चता मध्य सक्रिय रही आज किसी जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षार संभावना नहीं आंचलिक विज्ञान केन्द्र सूचना जारी करिछि तेणु आज राज्य में विभिन्न अंचल को प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना पाणीपाग विज्ञान केन्द्र आज राज्य में मोट 5टी जिला को ऑरेंज अलर्ट जारी करिछि यही सब जिलागुड़िक है पुरी खोर्धा कटक अनुगुल और संबलपुर सेहीपरि 18टी जिला को प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं येलो वार्निंग जारी करिछि 18 तारिख बेलू प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं 7टी जिला कलाहांडी कंधमाल बलांगीर नुआपड़ा नवरंगपुर मालकानगिरी और कोरापुट को ऑरेंज वार्निंग जारी करिछि प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं 12टी जिला को येलो वार्निंग जारी करिछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र एथिपई आपण माने अलर्ट रहंतु बस यह था पाणीपाग लाटेस्ट अपडेट यहीपरी पाणीपाग सठिक सूचना जानापी आम चैनल सह जोड़ी रुहतु एवं सब्सक्राइब कर ऑन नोटिफिकेशन ऑन कर जहाँफल पाणीपाग सठिक सूचना आपण मैंने आम चैनल माध्यम पाइ